जय हिंद। मैं आपका भाई सतेंद्र सिंह एसएस पोल्ट्री टेक चैनल के माध्यम से लेयर फार्म में पत्थर की मात्रा जो है, जब हमारा प्रोडक्शन 40% आ जाता है तब 4% पत्थर बढ़ाना चाहिए। 40% से लेकर 60% के बीच में 4% आप पत्थर डाल सकते हो। उसके साथ साथ 2% पाउडर भी डाल सकते हो पत्थर वाला। उसके बाद जब 60% से ऊपर आपका प्रोडक्शन चला जाएगा तब जाके आप जो है पत्थर की मात्रा बढ़ाओगे। और ज़्यादा पत्थर तब डालने होते हैं जब हमारा अंडे का छिलका कमज़ोर होता है। जब तक अंडे का छिलका सही है तब तक कितना ही डोज डालते रहें। धन्यवाद और नमस्कार।